दोस्तों, क्या आपको पता है कि आपको जो आमतौर पर छींक आती है वो आपके लिए कितनी ज्यादा खतरनाक हो सकती है? क्योंकि कभी आप बहुत ज्यादा जोर से छींक दे तो ये इतनी ज्यादा खतरनाक हो सकती है कि इससे आपकी पसलियां तक टूट सकती है। लेकिन इतना ही नहीं, कभी कभार हम अपनी छींक को रोक देते हैं, लेकिन इससे हमारे सिर और गर्दन की रक्त कोशिकाएं पूरी तरीके से नष्ट हो सकती है और ऐसा होने पे तत्काल मृत्यु हो सकती है। लेकिन आगे और सुनिए, कभी कभार आप छींक को दबा देते हैं, लेकिन इससे होता यह है कि आपके कान के पर्दे भी फट सकते हैं